बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वेलकम टू माय चैनल मीन एम किड्स व्लॉग्स। आज का जो व्लॉग्स है जो फ्रिज में मैंने रमज़ान के हवाले से प्रिपरेशन की थी वो उसकी वीडियो मैं दिखा रही हूँ, आप लोगों को शेयर कर रही हूँ। और उसकी जितनी भी चीज़ें हैं सबकी वीडियो मैंने अपलोड कर दी है, मेरे चैनल को विज़िट कीजिएगा ज़रूर। और ये देखिए मैंने जो है समोसे और रोल भी बना के रख दिए थे। और ये वाइट सफ़ेद चने और ये मैंने टमाटर, इनको मैंने फ्रीज़ कर लिया। इनका तरीका भी मैंने वीडियो अपलोड कर दी है। कीमे को मैंने साफ़ करके, गोश्त को मैं साफ़ करके रख देती हूँ। समोसे मैंने बना के रख दिए, सेव कर दिए। और रोल को भी मैंने बना के इनको सेव कर लिया। ये करने से बहुत आसानी हो जाती है, आप ये देखिएगा, बहुत काम में आपको आसानी हो जाती है। ये टमाटर की थ्योरी मैंने बना के इनको क्यूब्स बना के फ्रीज़ कर लिए। काले चनों को बॉईल करके हल्दी नमक डाल के इनको मैंने बॉईल करके फ्रीज़ कर लिए। इसी तरह ये चने की दाल को मैंने बॉईल करके रखा हुआ है। मटर के दानों को भी मैंने जो है इसी तरह साफ़ करके इनको बॉईल करके रखा हुआ है। और ये समोसों की पट्टियाँ हैं, ये भी फ्रीज़ की हुई है मैंने। और ये सब करने से आप देखिए बहुत आसानी हो जाती है। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। नेक्स्ट वीडियो तक मुझे